खाना खाने के बाद हिचकियां आने के क्या कारण हो सकते हैं? वैसे तो हिचकियां आना एक आम बात है, लेकिन बहुत से लोगों को कुछ भी खाने के बाद एकदम हिचकियां शुरू हो जाती हैं, जिसकी बहुत सी वजहें हो सकती हैं। अगर आप भी खाना खाने के बाद अक्सर हिचकियों से परेशान रहते हैं, तो इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। जब हमारे डायाफ्राम में थोड़ी ऐंठन आ जाती है तो हमारे वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाते हैं, जिसके कारण हिचकी की आवाज आनी शुरू हो जाती है। आइए जानते हैं ऐसा किन कारणों की वजह से होता है। आप बहुत ज्यादा खाते हैं, आपने कुछ तीखा खाया है, आप जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, आप बहुत ज्यादा ठंडा या गर्म खा रहे हैं,